बिग बॉस सीजन 13 के थके हारे बेचारे सभी 13 कंटेस्टेंट आराम करने के विचार से चल पड़ते हैं बेडरूम एरिया की तरफ और सोने की तैयारी करने लगते हैं। कुछ देर ही हुई होती है उन्हें आराम करते हुए कि अचानक ही कि कमरे में खर्राटों की आवाजें शुरू हो जाती है और सभी की नींदें उड़ जाती हैं। और सबसे ज्यादा दिक्कत हो जाती है बेचारी शहनाज कौर गिल के लिए, क्योंकि उनके बेड पार्टनर जो कि होते हैं सिद्धार्थ डे, उन्हें ज्यादा दिक्कत होती है क्योंकि उनके बेड पार्टनर सिद्धार्थ डे ही लगातार जोरदार खर्राटे मार रहे होते हैं और वो बेचारी हंसने के सिवाय कुछ और नहीं कर पाती है। और सिद्धार्थ डे के खर्राटे कम या बंद होने की बजाय और भी ज्यादा बढ़ जाते हैं और उनकी स्पीड भी काफी फास्ट हो जाती है, जिससे घर वालों की नींद खराब हो जाती है। बिग बॉस 13 की हर चटपटी, मसालेदार और इस टेढ़े सीजन की और भी कई टेढ़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। इंडिया ट्रेंडिंग न्यूज की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग न्यूज के लिए।